सुबह सुबह हमारी बुआ जी का ट्रैक्टर आता है मिट्टी लेके, तो उसकी मिट्टी खाली करते हैं और अपनी ईंटें डालने के लिए आ जाते हैं। ईंटें भरते हैं, ईंटें भरने के बाद हम लेके चल देते हैं गाड़ी के। अब मैं ट्रैक्टर चलाने की खुशी में एकदम बैठ जाता हूँ गाड़ी पे। गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, वो स्टार्ट हो जाती है, फिर लेके चल देता हूँ हार की तरफ। विदाउट एक्सपीरियंस गाड़ी हम इस तरह चला रहे थे जैसे कोई बढ़िया पायलट चला रहा हो, तो उस हिसाब से गाड़ी स्पीड में इधर उधर कुदाते हुए हम ले जाते हैं। फिर ईंटें हम उनको खाली करते हैं। ईंटें खाली करने के बाद दोबारा से चल देते हैं उसमें मिट्टी भरने। फिर मिट्टी भरने में निकल देता हूँ ट्रैक्टर लेके। पंकज और सनी और रौनक भी साथ में और राखी भी है, और हम चल देते हैं मिट्टी भरने। मिट्टी भरने के बाद हावड़ा लेके चल देते हैं।